अरे चलो यार मैं ये चिप्स खाता हूँ। अरे बाप रे ये तो आलू है। अरे कालिया, अरे हाँ बोलो मालिक क्या हुआ? अरे इसमें चिप्स नहीं है, ये तो आलू है। अरे मालिक रुको, मैं आलू चिप्स बनाता हूँ। चलो यार मैं इस डिब्बे को काट देता हूँ। काट दिया। अरे मालिक थोड़ी देर रुको, मैं ये डिब्बा गरम मशीन में डाल देता हूँ। अरे मालिक ये देखो तुम्हारे आलू चिप्स बन गए। बक बक करब